आज मेरे पास आसूस का एक लैपटॉप आया है। इसका मॉडल नंबर है X507 UA। और इस लैपटॉप का प्रॉब्लम है कि ये ऑन नहीं हो रहा है कीबोर्ड की वजह से। चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपको सब स्क्रू को खोल लेना है। मैंने सब पहले ही सब स्क्रू को खोल के रखा था। अब इसका ऊपर का जो पार्ट होता है इसको खोल लेना है। सावधानी से खोल लेना है, सावधानी से खोलना, क्योंकि ये कीबोर्ड का कनेक्शन और टच पैड का कनेक्शन लगा हुआ रहता है, तो सावधानी से खोलना। नीचे वाला पार्ट को साइड में रखने के बाद आपको कीबोर्ड को खोल लेना है। सबसे पहले आपका कीबोर्ड के ऊपर एक स्टिकर लगा हुआ रहता है, उसको खोल लेना है सावधानी से। इसके बाद एल्युमिनियम पेपर होता है, उसको भी थोड़ा थोड़ा करके हटा लेना है। इसके बाद कीबोर्ड के ऊपर जो प्लास्टिक लगा हुआ रहता है, ऊपर से थोड़ा थोड़ा करके काट लेना है। ज़्यादा काटने का कोई ज़रूरत नहीं, थोड़ा थोड़ा करके ऊपर से थोड़ा थोड़ा करके काट लेना है। इससे क्या होगा, आपका कीबोर्ड सही तरीक़े से निकल आ जाएगा। मैंने सावधानी से कीबोर्ड के ऊपर जो प्लास्टिक लगा हुआ रहता है सबको काट लिया हो। अब मैं कीबोर्ड को धीरे धीरे करके निकाल लूँगा। धीरे धीरे करके खोल लेना है। ज़्यादा जोर से खोलने से नीचे वाला पार्ट होता है और टूट सकता है। अब सबको धीरे धीरे करके खोल लेना है। मेरा खोलना हो गया है। अब देख सकते हो पुराना वाला कीबोर्ड। अब मैं इसके ऊपर नया कीबोर्ड लगा लूँगा। ये हमारा नया वाला कीबोर्ड। अब मैं इसको लगा लूँगा। लाने के आगे आपको सबको देख लेना है ये कीबोर्ड सही आया है या कुछ डिफेक्ट है। ये हमारा कीबोर्ड सही है। अब जो प्लास्टिक को हमने काटा था पहले, थोड़ा थोड़ा काट के ऊपर से अब पिघला के थोड़ा सोल्डरिंग आयरन से पिघला के कीबोर्ड को चिपका दूंगा। मैं जैसे जैसे कर रहा हूँ, आप लोग ऐसे ऐसे ही कीजिएगा।
सावधानी से कीजिएगा, नीचे वाला पार्ट वो जल सकता है, धीरे धीरे करके। थोड़ा थोड़ा करके आपको ऊपर देख लेना है कि वो अच्छी तरह से लग रहा है कि नहीं। आप लोग देख सकते हो कितना सुंदर से कीबोर्ड लग गया है। मैंने कीबोर्ड को अच्छी तरह से लगा लिया है, आप लोग देख सकते हो। और मैं कीबोर्ड के ऊपर से जो प्लास्टिक के खुले थे उसको हम लगा लूँगा। प्लास्टिक के ऊपर जो ग्लो रहता है वो ख़त्म हो गया है, तो हम डबल टेप से प्लास्टिक को लगा लेंगे। अब मैं कीबोर्ड का कनेक्शन, टचर का कनेक्शन और फिंगरप्रिंट स्कैनर का कनेक्शन अच्छी तरह से लगा लूँगा। आप लोग भी लगा लेना अच्छी तरह से देख के।
अब मैं जितने सारा स्क्रू खुले थे वो सब स्क्रू को लगा लूँगा। लैपटॉप का सब स्क्रू लगाना हो गया है। अब मैं लैपटॉप को ऑन करके दूँगा। पहले ऑन नहीं हो रहा था क्योंकि वाला कीबोर्ड ख़राब था, पानी घुस के ख़राब हो गया था। फिर मैंने ऑन किया, लैपटॉप ऑन हो गया है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। आप लोग देख सकते हो कितना सुंदर से कीबोर्ड लग गया है।